हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैं बना रही हूँ बेसन का हलवा। ये कोल्ड एंड कफ में बहुत फ़ायदेमंद है। मैंने इसके लिए आधी कटोरी घी, आधी कटोरी बेसन, थोड़ी सी किशमिश और बादाम लिए हैं। घी में पहले किशमिश और बादाम को भून लें, उसके बाद बेसन डाल के उसे अच्छे से ब्राउन कर लें। फिर इसमें 1 कटोरी पानी ऐड करें। आपके ऊपर है कि आप कितना रनी इसे रखना चाहते हैं। मैंने सिर्फ 1 कटोरी पानी ऐड किया है। उसके बाद पानी रिड्यूस करा है, फिर आधी कटोरी शुगर ऐड करा है, उसे अच्छे से मिक्स किया, फिर बादाम और किशमिश को ऐड कर दिया। आपका गर्मा गर्म हलवा बनकर तैयार है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड कमेंट। थैंक यू।